जो मैं आपसे बात कर पा रहा हूँ, ये मैं जो बोल पा रहा हूँ, मैं इतना लंबा बिना खाँसे पिछले 1 सवा महीने से नहीं बोल पा रहा था। मैं पिछले 1 महीने से, सवा महीने से सर्दी-ज़ुकाम से बहुत ज़्यादा परेशान था। मैंने डॉक्टर से दवाइयाँ भी ली, घर के घरेलू नुस्खे भी लिए, जो मैं कर सकता था, जिसने मुझे जो-जो बताया मैंने किया, बट मुझे फ़र्क नहीं पड़ा। एंड मुझे फिर विपुल जी से बात करने के बाद मैं आज इनके पास आया। मैंने ड्राई नीडलिंग ली इनसे और मुझे इंस्टेंट रिलीफ आ गया। बलगम, कंजेशन, ब्रीथिंग प्रॉब्लम, खाने की प्रॉब्लम सब थी, पर मेरे को पिछले 20 मिनट से 25 मिनट से नीडल्स निकालने के बाद आई एम फीलिंग वेरी नाइस, वेरी रिलैक्स्ड, बहुत लाइट फील कर रहा हूँ। थैंक यू सो मच। थैंक यू।